नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। आई थिंक आप सभी अच्छे होंगे। कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें आपको बताया था कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, माफ़ कीजिएगा, एक ऐसी वेबसाइट है जो बिल्कुल ईपीडब्ल्यूएससी के पैटर्न पर टाइपिंग प्रोवाइड कर रही है, जिसका मैंने आपको नाम बताया था। लेकिन काफ़ी बच्चे वहाँ पे भी ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं, उनको नहीं पता क्या प्रोसेस है वहाँ ज्वाइन करने का। तो इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताऊँगा। साथ ही साथ आपको ये भी दिखाऊँगा कि वो जो वेबसाइट है बिल्कुल आपकी ईपीडब्ल्यूएससी के पैटर्न पे आधारित है। चलिए वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। मैं थोड़ी सी रिकॉर्डिंग की हुई है, लाइव आना पॉसिबल नहीं होता है, जिसकी वजह से मैं लाइव नहीं आ पाया हूँ, पर आपको सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। इससे पहले मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब न किए हों तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैंने यहाँ पे टाइप किया, आप देख सकते हैं, AR टाइपिंग प्लेटफॉर्म, ये आपकी वेबसाइट है। वेबसाइट का नाम दोबारा बोल दे रहा हूँ, AR टाइपिंग, ठीक है, AR टाइपिंग प्लेटफॉर्म, ठीक है, ये आपकी वेबसाइट है। नेट कनेक्ट होने को इसलिए कनेक्ट नहीं हुआ, तो जैसे ही इंटरनेट कनेक्ट हुआ आपका, ये एक मिनट, जैसे आप इंटरनेट कनेक्ट होगा आपका, ये आ जाएगा यहाँ पे। इसको आपको ओपन करना है, AR टाइपिंग प्लेटफॉर्म, ठीक है, इसको आपको ओपन करना है। आप ध्यान से देख लीजिए इसको, ठीक है। जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपको आगे, जैसे मैंने इसको क्लिक किया, आगे आपका ये डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पे आपका कई सारे एग्जाम्स का प्रैक्टिस करने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आप लॉगिन कीजिएगा, यहाँ ध्यान दीजिएगा, लॉगिन, एक मिनट, आपका दिखाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे लॉगिन और साइन इन दोनों का ऑप्शन है, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक यहाँ पे साइन इन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे साइन इन करना पड़ेगा। उसके लिए आपको अपना जीमेल होना चाहिए और उसका पासवर्ड होना चाहिए, ठीक है। ये दोनों चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास जीमेल और पासवर्ड आप अपना जो प्रेजेंट में यूज़ करते हैं हर एग्ज़ाम्स के लिए, उसको यूज़ नहीं करना चाहते हैं, तो आप गूगल से जाके एक अलग जीमेल और पासवर्ड बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे साइन इन कर लीजिएगा। उसके बाद ही आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे, क्योंकि लॉगिन करने के लिए पहले आपकी आईडी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है, जो कि साइन इन से होगा। तो मैंने ऑलरेडी साइन इन किया हुआ था, तो मैं यहाँ पे लॉगिन के थ्रू गया, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे जैसे ही लॉगिन पे क्लिक किया, यहाँ पे आपको आ गया एक्सप्लोर ऑल एग्ज़ाम्स, ठीक है, जहाँ पे मैंने चूज़ किया ईपीडब्ल्यूएससी वाले एग्ज़ाम को। यहाँ पे देख सकते हैं आप, कई सारे एग्जाम्स का है, इलाहाबाद हाई कोर्ट का है, कई सारे एग्जाम्स राजस्थान के हैं, उत्तराखंड के हैं, ठीक है। तो आपको इसमें ईपीडब्ल्यूएससी वाला एग्ज़ाम्स ढूंढना पड़ेगा, जो कि अमूमन नीचे ही रहता है, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन आपका सबसे बाद में आया हुआ था एग्ज़ाम का, टाइपिंग टेस्ट का, ठीक है। बाकी चीज़ें तो पहले ही आई थी, आई श्योर, आई डेम श्योर, ठीक है। तो आप नीचे आइएगा, वहाँ पे आपको उत्तर प्रदेश जे का मिल जाएगा। यहाँ पे आप इंग्लिश टाइपिंग है, ठीक है। गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो आपसे एक बार दोबारा साइनिंग मानेगा। हालांकि अगर आप दूसरे तरीके से आएंगे तो हो सकता है कि यहाँ पे आप लॉगिन कीजिएगा, ठीक है। लॉगिन करेंगे आप, लॉगिन में मैंने अपनी जो है आईडी जो है छिपा ली है, ठीक है। इसके लिए मैंने यहाँ पे आपको आगे बढ़ा दिया है। आप वहाँ पे लॉगिन करिएगा। लॉगिन करने के बाद आप इंटर करेंगे तो आपका ये डैशबोर्ड आएगा, और यहाँ पे भी आपके पास एक ऑप्शन होगा ऑल टाइपिंग एग्जाम्स का। यहाँ पे आप ईपीडब्ल्यूएससी सिलेक्ट करिएगा। ईपीडब्ल्यूएससी आप जैसे सिलेक्ट करेंगे, नीचे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों का फ्रेम दिख जाएगा। आप इंग्लिश को स्टार्ट कीजिएगा, और इंग्लिश को आप चूज़ करेंगे तो टाइपिंग स्टार्ट होने के लिए यहाँ पे सिलेक्ट लैंग्वेज आएगा। लैंग्वेज तो आपका इंग्लिश ही रहेगा। हाँ, यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपको बता दूँ, एक मिनट, यहाँ पे आपको जो सिलेक्ट डेट है, सिलेक्ट डेट कहाँ गया, थोड़ा सा इसे चलने देते हैं, थोड़ा सा, एक मिनट, आपको बहुत ज़रूरी बात बतानी है यहाँ पे। हाँ, ये रहा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने 16 तारीख को चूज़ किया है, 16 दिसंबर को। आप यहाँ पे 16, 17, 15 ये सारे डेट्स चूज़ करके भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। एक्चुअली ये एक दिन में दावा तो कर रहे हैं 6 पैसेज देने का, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा है
4 पैसेज ही हिंदी के और 4 पैसेज ही इंग्लिश के रहते हैं। तो आप लोग इस चीज़ को अलग अलग डेट्स में करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप अलग ऐप्स से प्रैक्टिस करते होंगे, लेकिन यूपीएससी का सेम टू सेम एग्जाम पैटर्न देने के लिए आप यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी अपना वो चुनिए कौन सा पैसेज करना है और नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आप नीचे आइए, स्टार्ट टाइपिंग और स्टार्ट टाइपिंग कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही आप टाइपिंग स्टार्ट करेंगे, मैंने टाइपिंग पूरी नहीं की है, यहाँ पे पूरी टाइपिंग आपको नहीं दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गुकेश के ऊपर एक पूरी आपकी पैसेज दिया हुआ है, और जैसे से आप टाइप करते जाएंगे, यहाँ पे आपका दिखा देता हूँ, 1 मिनट। यहाँ पे आपके जो है की स्ट्रोक काउंट हो रहा है, यहाँ पे आपको की स्ट्रोक टाइप काउंट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे बैक स्पेस काउंट हो रहा है, और यहाँ पे की स्ट्रोक में कितने एरर कर रहे हैं वो हो रहा है, और कितने आपके टोटल एरर बन रहे हैं उससे वो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कई सारे आपके रिजल्ट्स दिए हुए हैं। मैंने इसका एक फुल रिजल्ट जो है आपको कल की वीडियो में प्रोवाइड किया हुआ था। अगर आप उसको ना देखे हो तो इसको ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। कल का वीडियो मस्ट है अगर आप इस प्लेटफॉर्म पर टाइपिंग करना चाहते हैं तो। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पे आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन पहले मिल जाती है। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी आपका पैसेज दिया हुआ है, इस पैसेज में वर्ड्स हाईलाइट नहीं है, और मेरा भी मानना है कि 99% चांसेस है कि एग्ज़ाम हॉल में भी आपको वर्ड्स हाईलाइटेड न दिखाई दे रहे हों। इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है कि आपके वर्ड्स हाईलाइट न हों, ठीक है। तो आप इस पर प्रैक्टिस कीजिए, बहुत टफ नहीं है। आप धैर्य रखेंगे, फोकस करेंगे तो आप एग्ज़ाम को जरूर क्वालिफाई करेंगे, और मेरी विश रहेगी कि आप एग्ज़ाम को ज़रूर क्वालिफाई कीजिएगा। एक और बात, जो बैक स्पेस का रूल आया हुआ है कि बैक स्पेस जो है आप 1 मिनट, बैक स्पेस आप जो ज़्यादा वर्ड्स पे यूज़ नहीं कर सकते हैं, वो सेम रूल यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। जैसे मान लीजिए आपको लिख रहा हो एंड ही, ठीक है। तो अगर आप ही लिख रहे हैं तब तक आप एंड में सुधार कर सकते हैं, लेकिन जैसे आप ही के बाद आगे बढ़ जाते हैं और आप ऑफन पे पहुँच जाते हैं, तो आप ही में बदलाव तो कर सकते हैं लेकिन एंड में नहीं कर पाएंगे, आप ऑफन और ही में केवल बदलाव कर पाएंगे, ठीक है। आई थिंक आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी, और आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा बच्चों तक वीडियो पहुँचे और अच्छे बच्चों तक अच्छी न्यूज़ पहुँचती रहे। कल से आपकी टाइपिंग भी स्टार्ट है, तो मैं कोशिश करूँगा कल भी एक वीडियो लाने का और उसमें आपको बताने का कि क्या चीज़ें वहाँ पे आ रही हैं, क्या नहीं आ रही हैं। चैनल से जुड़ जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।